हेलो एवरीवन, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल रिव्यू ब्लॉग राइट नाउ। गाइस, हम लोगों ने टाइटल देख के आप लोगों को पता चले गया होगा कि ब्लॉग किसके ऊपर होने वाला है। और जिनके नॉलेज में नहीं है, मैं बता दूं, ये एक नाइट कैंपिंग टूर है जो कि हम काफ़ी समय पहले से तैयार कर लेते हैं। बट वो आज बना है तो हम लोग निकलने वाले हैं वहाँ के लिए। और हमको उसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है, हमारा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है। इतना बता दूँ, जगह जो है उसका भी कुछ नॉलेज नहीं है, बस इतना सुना है कि वो डेंजरस प्लेस है जहाँ हम जाने वाले हैं। कुछ भी हो जाए, मैं मेरा कैमरा ऑन रखूंगा, आपको वीडियो पूरा एंड तक बना रहना है। बहुत ज़्यादा मजा आने वाला, इसकी गारंटी मेरी है। तो जो भी होगा वो आपके सामने ही होगा। रेडी होकर निकलते रहती है। सफरनामा सवालों का सफरनामा छोड़ देंगे। जा गुज्जा गुज्जा पानी वीडियो अच्छी नहीं बन रहा। जा तो सही जा। Someday you might be the president, someday you
might be a star. Someday you might be a homeowner, you might even play guitar. In the between and all the fun, I'll be by your side. I love you, 'cause you're a piece of my heart. Whatever you do, wherever you are, no matter the time, the place, near or far, मर गया, इसकी लाश ले जाओ, डिक्की में भटकते जाओ. in all the good and all that's hard, I love you, 'cause you're a piece of my heart. Someday you might make big mistakes, someday you might break hearts, someday you might just fall in love, you might even drive a car. In the between and all the change, I'll be by your side. I love you, 'cause you're a piece of my heart. Whatever you